हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। तो आज का सीन कुछ ऐसा है। अभी हम लोग आए थे सुबीन के घर में। आज आ रहा हमारा ब्लॉग नंबर 2। और अभी हम लोग जा रहे हैं यहाँ से धर्मशाला से जाएंगे गग्गल। और गग्गल में इसका डीबी कलर चेंज करेंगे। डीबी कलर चेंज करने के बाद हम लोग तत्ता पानी जा रहे हैं। तो मिलते हैं आपको बाइक के पास। ये हमारा डल लेक है यहाँ का खूबसूरत व्यू। आज मौसम भी थोड़ा सा क्लाउडी है, ठंड बढ़ गई है। एंड सी, तो ये देखो भाई, आपको मैं व्यू दिखाता हूँ, तब तक सुबीन का वेट भी कर लेंगे, व्यू भी दिखा देते हैं। लेट्स गो, कम ऑन गाइस। भाई बाइक बंद होगी अब बाकी। वो समीर, वो जो बंदे फेक नहीं स्क्रिप्टेड होते हैं भाई, चलते चलते बाइक हुई बंद। ये देखिए हमारा धर्मशाला। तो भाई ये अपना धर्मशाला है। वो सामने जगह है, वो आपका दलाई लामा टेम्पल। वो सामने राइजिंग स्टार, ये था 3 ट्रैक, अलग अलग ट्रैक्स मिल जाएंगे आपको। वो आपका स्काईवे। ये कौन है पीछे? अच्छा ये आ गया सुबीन, बड़ा जल्दी आ गया यार। ओ चलो चलो फिर, चलो लेट्स गो। गाइस ये सुबीन, ये हमारा स्कूल जहाँ पे हमारी बचपन की सारी यादें जुड़ी है, जहाँ पे हमने +2 की अपनी और इस दुनिया में कदम रखा, असली मतलब दुनिया में। तो यही था वो स्कूल, केंद्र विद्यालय धर्मशाला। भाई 2 बार बच के मजाक महंगा पड़ रहा था कसम से। तुम्हारे थंबनेल के चक्कर में गए थे अभी हम। और इसके लिए ये हम लोग का समाज करना ऐसी जगह से जाएंगे। आपका बात से मजबूर है और चलो मुझे तो घुमाना चाहिए ना। तो ये जगह देखो, चेक करो भाई, चेक करो भाई। सुबीन आज हो चुका है पागल, 2 बार बच गए। तो मुझे लगता है एक ये भी है, और ये मुझे लगता है काम कर भी देते दिल्ली ऑटो इंजीनियरिंग वर्क्स। एक मिनट पूछ लेते हैं, भैया गैस वेल्डिंग हो जाएगी? डीबी किलर निकालना है बाइक का। डीबी किलर साइलेंसर के अंदर होता है ना। आ रही बाइक, आ रही है। इसको निकालना है भैया, वेल्ड करके। क्या बोला? भाई भी छोड़ भेजे। तो क्या कर रही थी? गग्गल पहुंच के हम लोग, ये देखो छोटा सा हाईवे बनाए हुए हमारे गग्गल में। अभी हम लोग जाएंगे यहाँ से, पहले पता करेंगे पैदल कि कहाँ पे डीबी किलर खुलता है, क्योंकि जहाँ पे भी जा रहे हैं वहाँ पे मना कर रहे हैं हमें। यहाँ पे नहीं खुलता, यहाँ पे नहीं खुलता। भाई तो देख लो पूरे इस डीबी किलर नहीं खुलता। हेलो गाइस, अभी हम लोग ड्यूक 250 का डीबी किलर निकल रहा है। ये देखिए ड्यूक 250 का ऐसे निकलता है ये। अगर किसी को निकालना, साइलेंसर खोलना पड़ेगा तेरा।